अरे बेटा ये खा लो, ये तुम्हारे लिए अच्छा नहीं, नहीं ये नहीं खाना, ये अच्छा नहीं है, इससे पेट भरेगा, ये ऐसे कर लो, वो वैसे कर लो। बिलीव मी, ये सब सुन के किसी भी बच्चे के लाइक्स और डिसलाइक्स नहीं बदलने वाले। अगर किसी बच्चे का फूड के लिए पर्सपेक्टिव चेंज करना है तो पहले उनका पर्सपेक्टिव समझना जरूरी है। एक सिंपल सी एक्सरसाइज कर सकते हो, जब भी बच्चे को कोई नया फूड या नया प्रिपरेशन देते हो, थोड़ी देर बाद जब तक फ्रेश है मेमोरी में, जाके कुछ बेसिक से सवाल पूछो। सिंपल से सवाल पूछो जो आपको पता है आपका बच्चा आंसर कर पाएगा। बाबा, हाउ डज योर टमी फील आफ्टर ईटिंग? इज इट हैप्पी एंड फुल? हैप्पी नहीं है तो क्यों नहीं है? व्हाट डिड यू नॉट लाइक? वाज इट टू स्पाइसी? वाज इट टू सॉफ्ट? वाज इट टू हार्ड? सो ऑन एंड सो फोर्थ। अब आप कहोगे इसमें कौन सा बड़ा इंसाइट है, ये तो हम करते रहते हैं। कभी कभी करने में और रेगुलरली करने में बहुत बड़ा फर्क है। इससे ना सिर्फ आपको एक आइडिया नहीं आ जाता कि आपके बच्चे को क्या पसंद है, क्या खा सकता है, क्या नहीं खा सकता, बट आपका बच्चा भी ओवर टाइम फूड के साथ फीलिंग्स एसोसिएट करना सीख जाता है। एवरी पेरेंट नोज दिस कि जब बच्चों को खाना खिलाने की बात आती है ना, तो टेस्ट प्रायोरिटी लिस्ट पे बहुत नीचे आता है। ऊपर आता है प्रेजेंटेशन, हाउ डज योर चाइल्ड एसोसिएट विद दैट फूड, कहाँ बैठ के खिला रहे हो, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। अभी कुछ दिन पहले माय नेफ्यू सेज खीर नहीं खानी, व्हाई? बिकॉज इट्स स्पाइसी। फ्रेंड्स टॉडलर, कुछ दिन पहले उसके दांत में दूध फंस गया था। यू नो व्हाट आई एम गेटिंग एट, राइट? Children have a very vivid imagination and they associate feelings and imagination with food. तो अगर आप अपने बच्चों के साथ ये डेली मिनी केबीसी खेल के ओवर टाइम उनका किसी फूड के साथ पॉजिटिव एसोसिएशन डेवलप कर पाओ, और एक दिन बच्चा आके आपको कहे कि मम्मा आई लव दिस डिश, दिस मेड मी फील हैप्पी, फुल jackpot. Now you have a base. You can develop on that. Add things to it, remove things from it. The first preparation could be entirely different than the 10th preparation. Example do. एक बात समझो, your children are not going to remember what they had exactly for what meal, but what they're going to remember is the experience. So addressing that experience, those emotions associated with meals every day on a regular basis will definitely help. Try करके देखो and then give me your feedback.